उतना किडनी सब लुटा देंगे जी। अब कोई घर बाकी नहीं रहा, जरा पेट में दर्द है वो नहीं पहुंचे। जते सरकार बाप जिंदगी में सोचे सके जब इससे ज्यादा बाढ़ में बन तो घर घर एक एक खबर ले संसद कत्ता पहुंचे वो पहुंचावा ओकर बाद इतना थक गई यादव में बुढ़ा मादत। अरे साहब क्या बात करते हैं दोगला साला, इतना गरिया के जाएंगे, क्या बात करते हैं आप। अब हमको हमारे जैसे आदमी को आप जिसने पूरी जिंदगी दे दी वो साला पप्पू यादव को सहरसा जैसा मधेपुरा जैसा दोगला जगह तो साला हमने लाइफ में नहीं देखा। दलाल वर्कर दलाल सब कुछ देने के बावजूद भी इसको दे दीजिए, यहाँ पूरा करा दीजिए 4 लाख टका, वहाँ करा दीजिए 3 लाख टका, वहाँ करा दीजिए। उसके बाद कभी इस जिला के बाद कभी नहीं पूछा चला पप्पू यादव जी, कोई इस जिला में भी गरीब और बैकवर्ड यादव छोड़ के कोई नहीं पूछा। इस जिला में सबको पप्पू यादव चाहिए साला। यहाँ डाल के पूछेगा सब कुछ देने के बाद साला जिसने एक वर्कर को नहीं पहचाना साला लालू नीतीश शरद, एक वर्कर एक आदमी सबको दाग ना बिस्कुट उठा के। अरे जी 20,000 वर्कर कल पूर्णिया में 4,000 मोटरसाइकिल में 5-10,000 वर्कर जहर ले लेता कि हम खा लें। एक दिन हम नहीं गए, हम तो किशनगंज में असराउल हक के मट्टी में थे असराउल। उसके बाद उसके तीनों बच्चे बेचारे यतीम के पप्पू यादव रहे 3 घंटा। हमको तो चल भी थी किशनगंज से बाहर 11 बजे। पहला इंसान सुतो, इंसान जिंदगी दो, इंसान 180 किलोमीटर पर जाओ हाथ दे दे तब वो इंसान, जो कह दे जहाँ वहीं मदद कर दो इंसान, पूरी दुनिया दे दो उसके बाद लास्ट में फोटो में पैसा कहाँ से लाएं। 51 साल में दोनों MP साला एक तो कट्टा जमीन नहीं है साला किसी साल, एक तो घर नहीं है। एक साल होता है MP का हो जाती है। छठे बार हो गए सर, एक बार MLA भी थे सर। सर जब